Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. हेलो एंड वेलकम गाइस, और इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक लेटेस्ट बजट डिवाइस की, जिसका नाम है इनफोकस विजन 3। इस वीडियो में हम लोग करेंगे उसकी अनबॉक्सिंग और जानेंगे कि कैसा इसका फर्स्ट लुक है। और पहली लुक में हम देखेंगे कैसा ये डिवाइस लगता है और क्या इसके फीचर्स है, क्या इसको बाय करना चाहिए आपको कि नहीं। और अभी तक मैं आपको इसको बता दूँ तो इसका फर्स्ट इंप्रेशन मेरे ऊपर यही है कि यह 7,000 रुपये में आपको डुअल कैमरा का फीचर्स देता है, जो कि आप 7,000 की प्राइस में किसी भी और कंपनी से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसा ये फ़ोन है। तो जल्दी से हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं पहले से, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्या इसको आपको करना चाहिए बाय या नहीं। तो देख लेते हैं हम इसकी अनबॉक्सिंग को। देख सकते हैं आप यहाँ पे इनफोकस विजन 3 लिखा हुआ आपको दिख रहा है। आप आगे फ्रंट से भी देख सकते हैं विजन 3 लिखा हुआ है यहाँ पे। और इसके बॉक्स में कुछ ज़्यादा लिखा हुआ नहीं है। आपको कॉमन से फीचर्स इसमें देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि 2 GB रैम और 16 GB इंटरनल स्पेस के साथ ये डिवाइस आता है। और अब हम लोग इसको देखेंगे, ओपन करेंगे इस बॉक्स को और देखेंगे कि अंदर से डिवाइस कैसा है। फर्स्ट लुक इसका देखने जा रहे हैं हम लोग डिवाइस का। तो ये बॉक्स में साइड में आपको यहाँ पे साइड से आपको ओपन करना पड़ेगा इस बॉक्स को। और मैं दोस्तों आपको ये बता दूं कि इसकी बैटरी लाइफ है 4,000 mAh की। 2 GB रैम के साथ आता है ये। और इसकी 16 GB इंटरनल स्पेस है। और ये एंड्रॉयड नोगेट में मिल जाएगा आपको। बैक रियर कैमरा है 13 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल का, जिसमें डुअल कैमरा आपको मिल जाता है। और फ्रंट कैमरा है आपका 5 मेगापिक्सल का। और आपको इससे अच्छी सेल्फीज खींचने को मिल जाएंगी 5 मेगापिक्सल के इसके कैमरे से। आप इसी तरह हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दिए, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके कैमरा सैंपल्स देखेंगे। और उसके भी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे इसकी परफॉर्मेंस को, कि कैसा परफॉर्मेंस देता है ये डिवाइस आपको। क्या ये डिवाइस अच्छा है या फिर कैसा इसका स्पीड है, क्या मैं देखना दिखाऊंगा आपको कि क्या क्या इसका फंक्शन है और क्या इसके अंदर मिल जाएगा आपको, कैसा इसका कैमरा सेटअप है और क्या है इसके अंदर। तो चलिए, अब इसका बॉक्स ओपन हो चुका है, तो अब हम लोग देख लेते हैं कि कैसा फर्स्ट लुक है डिवाइस का। तो पहले मैं आपको बता दूं, इसकी जो डिस्प्ले है वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली, क्योंकि 720x1440 उसकी है, रेजोल्यूशन की डिस्प्ले है इसकी। तो आप सभी समझ सकते हैं कि कैसी इसकी डिस्प्ले होने वाली है। अभी तक मैंने जिसका इसके बारे में सुना था उस तरीके से तो इसकी ये फुल बीजरलेस तो आप नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये बीजरलेस है। आपको इसमें कम एकदम माइनर से बीजल दिखने को मिल जाएंगे साइड में। और अभी तक तो मुझे ये डिवाइस बहुत ही पसंद आया है। दिखने में इसका फर्स्ट लुक तो बहुत ही शानदार रहा है मेरी तरफ से। और लाइट वेट भी है, और हमको तो अभी पसंद आया है इस डिवाइस को। और देखते हैं, ऑन करते हैं इसको जल्दी से और सेटअप कर लेते हैं स्क्रीन को, और फिर देखते हैं। अ, पहले हम लोग देख लेते हैं इसके बॉक्स में क्या क्या मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक डेटा केबल मिलती है, जाहिर सी बात है। और एक मिलता है चार्जर, मिलता है आपको डेटा केबल के साथ। तो आपको अडाप्टर मिल जाएगा इसके साथ। तो इसमें आप इससे फ़ोन आपका अपना चार्ज कर सकते हैं अपने फ़ोन को। और आपको इसमें सिम इजेक्टर टूल मिल जाएगा, जो कि आपको साइड में दिख रहा होगा। तो उसको भी हम लोग अभी देखेंगे। तो ये दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, और आपको पता होनी चाहिए कि इसमें ईयरफोन ये लोग नहीं देते हैं इनफोकस वाले। और इनफोकस और रेडमी में यही है कि ईयरफोन्स आपको नहीं मिलेंगे। तो ये देखिए, सिम इंजेक्टर टूल भी आपको दिया गया है। और बाकी तो फ़ोन तो दिखने में बहुत ही अच्छा लुक लग रहा है मुझे। ओवरऑल बहुत ही अच्छा मुझे पसंद आ रहा है अभी तक देखने में। और अपने बजट फ़ोन और अपने प्राइस के मुताबिक ये ऐसा फ़ोन पहला मुझको दिखा है जो इतना इतना बीजर लेस है। और क्या बताऊँ आपको, मुझे तो देखने में अच्छा ही लग रहा है। तो अब इसको ऑन कर लेते हैं। आप इससे पहले पीछे देख लीजिए, बैकग्राउंड में इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको दिया गया है। देख सकते हैं फ़ोन को मैंने कर दिया है ऑन। लिख के आ गया है पावर बाय एंड्रॉयड इन फोकस। फ़ोन को ऑन होने देते हैं। और तब तक मैं बता दूं कि इस फ़ोन में आपको क्या चीज़ें जो आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम दे सकती हैं। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ये फ़ोन का रेजोल्यूशन बहुत ही गज़ब है, बहुत ही अच्छा है, पर्सनली मुझे पसंद आया है। और बाकी आपको मैं बता दूं, स्क्रीन बहुत ही पसंद आएगी आपको, कर्व स्क्रीन है एकदम। और बीजल बहुत कम देखने को मिल जाते हैं आपको एजेस पे, एकदम साइड साइड में, कॉर्नर में। और बाकी फुल बीजल लेस तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये उसको ही रिप्लेस कर सकता है। फुल बीजरलेस की जगह आप कर सकते हैं, इसको ले सकते हैं। और इसकी स्क्रीन हो गई है, और यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट कर दें, और फिर नेक्स्ट कर देते हैं हम लोग।
बाकी यहाँ पे अभी नेम का तो हम लोग स्किप कर देते हैं सब ऑप्शन। हाँ, तो मैं इसके आपको बता रहा था क्या इसमें प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो सबसे बड़ी आपको इसमें प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है कि इसका फिंगरप्रिंट सेंसर जो है थोड़ा स्लो है। तो इतना भी स्लो नहीं है, लेकिन हाँ, ये थोड़ा सा स्लो वर्क करने में आपको फिंगर्स देर तक रखनी पड़ेगी वहाँ पे पीछे फिंगरप्रिंट सेंसर्स के ऊपर, नहीं तो ये अनलॉक नहीं होता है। कई बार ये गलत भी बताता है आपको, आपके ही फिंगरप्रिंट को बताता है कि नहीं, ये अभी असली मतलब रियल फिंगरप्रिंट वाला नहीं है, ये डिवाइस एडमिन का नहीं है ये। इस वजह से आपको थोड़ी वही प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। और बाकी मैं इसका नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरी तरीके से डिटेल में बताऊंगा कि क्या क्या आपको इसके अंदर फीचर्स मिलते हैं। अभी आप खाली लुक देख सकते हैं, तो ओवरऑल लुक कितना बढ़िया लग रहा है आप देख ही रहे होंगे। कितना बढ़िया डिवाइस लग रहा है, एकदम साइड में बीजल है, और साइड से मैं दिखा दूँ आपको कि कितना ये थिन फ़ोन है एकदम। पीछे से आप देख सकते हैं इस पर फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डुअल कैमरा दिया हुआ पर, और डुअल कैमरा के जस्ट बगल में फ्लैश दिया हुआ है। और इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर एकदम मिड में आपको देखने को मिल जाएगा। और आप देख सकते हैं डुअल कैमरा दिया है, एक 5 का एक 13 का है, 13 मेगापिक्सल, 13 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल रहा है दोनों पीछे। और ये दोनों कैमरा डुअल कैमरा कहते हैं हम इनको। और इससे आपको पीछे ब्लर्ड इमेज और पोर्ट्रेट मोड लेने में आपको आसानी होगी। तो दोस्तों, अब इस वीडियो में इतना ही, खाली ये तो अनबॉक्सिंग वीडियो था। और अगर आपको इसका फुल स्पेक्स वीडियो देखना है, फुल स्पेसिफिकेशन वीडियो देखना है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा दीजिए। दोस्तों, मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, तो आप भी मुझे थोड़ा सपोर्ट करिए, वीडियो को लाइक कर दिया करिए, ताकि मुझे और भी इंस्पिरेशन मिलती रहे आपके लिए ऐसी नई नई वीडियो।